क्या आपके भी वॉशिंग मशीन में आवाज़ आ रहा है क्या? तो उसमें जो है बीच में चक्कर का स्क्रू दिया है उसको खोलना है। ये बीच में उसको निकालेंगे चक्कर को, तो उसमें देखिए इसमें कॉइन पड़ा हुआ है। क्या होता है कपड़े डालने के टाइम जेब में कॉइन रह जाता है, सिक्के रह जाता है, तो सिक्के क्या चक्कर में जाके फंस जाते हैं। उसका जो थ्रेड दिया है उसमें वो पूरा ख़राब कर देते हैं और सही से घूमता नहीं और फिर वो आवाज़ करता है और पूरा उसको ख़राब कर देता है। ये देखो पूरा कॉइन मिला है उसमें, उसको ऐसे निकाल के फिर वापस डाल के उसको स्क्रू टाइट कर दोगे तो हो जाएगा। क्या आप भी ऐसी गलती करते हैं क्या? कि अभी हम चालू कर दिया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।